साथियों, ये है F&D का 2.1 का होम थिएटर। जैसे कि कस्टमर इसमें कह रहा है कि सर इसके अंदर लाइट तो आती है, हल्की सी ठुक से आवाज़ भी आती है, लेकिन इसमें कोई गाना प्ले नहीं होता, ना इसमें FM चल रहा है, ना इसमें पेन ड्राइव चल रही है, ना ही इसमें ऑक्स चल रही है। तो दोस्तों, अगर इसी प्रकार की कोई ख़राबी आपके होम थिएटर में है F&D के, जिसका कि मॉडल नंबर है A111F, तो ये वीडियो आपके लिए है। तो दोस्तों, स्टेप बाय स्टेप शुरू करते हैं इस वीडियो को। साथियों, मेरा नाम है ओम प्रकाश और आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल ओपीएल इलेक्ट्रॉनिक्स। तो सबसे पहले दोस्तों, मैं इसको टेस्ट करने का प्रोसेस बता रहा हूँ। देखिए दोस्तों, इसके ऊपर कुछ लिखा हुआ है, इसके ऊपर लिखा है क्विक ऑपरेशन नोट्स। सोर्स आप दबाएंगे, अगर यहाँ ब्लू लाइट जल गई तो आपका चलेगा पेन ड्राइव और मेमोरी कार्ड। ठीक है, एक बार क्लिक करेंगे नेक्स्ट और प्रीवियस को तो अगला गाना और पिछला गाना, और ये प्ले पॉज। अगर 3 सेकंड तक इसको दबा के रखेंगे, अगर आपकी पेन ड्राइव के अंदर कोई फोल्डर बना होगा तो जंप होकर अगले फोल्डर पे चला जाएगा वो। इसी प्रकार से इसको दबा के रखेंगे 3 सेकंड, ये पिछले फोल्डर पे चला जाएगा। इस प्रकार से आप अगला पिछला फोल्डर और नेक्स्ट प्रीवियस सॉन्ग आप सिलेक्ट कर सकते हैं। जब दोस्तों सोर्स को आप दबाएंगे, ब्लू लाइट जली तो पेन ड्राइव और मेमोरी कार्ड, और दोबारा दबाने पर रेड जली तो आपका FM चलेगा। FM के लिए दोस्तों क्या करेंगे, अगर प्ले पॉज के इस बटन को दबा के रखेंगे तो ऑटो ट्यून करेगा, मतलब जितने भी स्टेशन होंगे इसमें आ जाएंगे, और इससे अगला स्टेशन, इससे पिछला स्टेशन इस प्रकार से सिलेक्ट कर सकते हैं दोस्तों। इस प्रकार से चलेगा। जब कोई लाइट नहीं जलेगी तो ऑक्स चलेगा, यानी ऑक्स इनपुट चलेगी। तो दोस्तों, अभी इसमें यहाँ लाइट आ चुकी है, लेकिन यहाँ कोई लाइट नहीं। यहाँ पर देखते हैं ऑडियो। देखिए दोस्तों, कोई ऑडियो, किसी प्रकार की ऑडियो इसके अंदर आ नहीं रही है। जैसा कि मैं टच कर रहा हूँ तो यहाँ दोस्तों किर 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 की ऑडियो, यानी ऑडियो हमें सुनाई देनी चाहिए लेकिन सुनाई नहीं दे रही। तो दोस्तों, इसको चेक करने के लिए सबसे पहले हम इसके 1 2 3 4 4 दूनी 8 के 8 पेचों को हम खोल लेते हैं। इसके लिए दोस्तों मैं अपने स्क्रू ड्राइवर का इस्तेमाल करता हूँ ताकि समय बचे। अब देखिए दोस्तों, पेज मैंने खोल दी, लेकिन हम देख रहे हैं कि हमारा सोर्स वगैरह काम कर रहा है या नहीं कर रहा। देखिए दोस्तों, अब ये सोर्स वगैरह दबा रहा हूँ तो यहाँ किसी प्रकार की कोई लाइटिंग वगैरह काम नहीं कर रही है। तो दोस्तों, होता क्या है, जब हम इसको बहुत कम यूज़ करते हैं या कभी कभी यूज़ करते हैं तो हमारे इन स्विचेस के अंदर आ जाता है कार्बन। उसकी वजह से क्या होता है, हमारा सेट सही तरह से ऑपरेट नहीं हो पाता। तो 99% दोस्तों इसके स्विच ख़राब ही होते हैं। तो आपने क्या करना है, इसको निकालना है बाहर। सबसे पहले इस प्रकार से मैं बाहर निकालूंगा इसको। और देखिए दोस्तों, आपको बता रहा हूँ, मैं कस्टमर से मेरी बात नहीं हुई है इसके स्विच डालने की, लेकिन मैं वीडियो बनाने की वजह से इसके स्विच भी डाल देता हूँ ताकि आपको भी कुछ सीखने के लिए मिले। क्योंकि दोस्तों, मैंने बताया कि 99.999% जो है इसके स्विच ख़राब ही होते हैं। तो देखिए, सबसे पहले इसको खोल लेता हूँ मैं। चारों पेचों को संभाल के रखेंगे दोस्तों। और देखिए, इसको निकालेंगे यहाँ से। लॉक लगा हुआ है यहाँ। अगर ये लॉक ख़राब हो जाए तो दोस्तों यहाँ पेच लगा सकते हैं आप। ठीक है, इसको निकाला बाहर और इसको इस प्रकार से बाहर निकाल लेंगे। देखिए, ये निकल आया ना बाहर हमारा। अब देखिए इसके अंदर क्या है। देखिए दोस्तों, पहला बटन हमारा किसका था, सोर्स का। और मैंने क्या बताया था, हमारे ये स्विच ख़राब हो जाते हैं। अब देखिए, मैं चिमटी ले रहा हूँ दोस्तों अपनी, ये चिमटी ले दोस्तों। सबसे पहले सोर्स के बटन को देखिए यहाँ से, बड़े ध्यान से दोस्तों, किसी और के साथ हमारी पिनें टच ना हो जाएं, हीट सिंक वगैरह के साथ टच नहीं होनी चाहिए। देखिए, यहाँ पर कोई लाइट नहीं जल रही है। अब मैं इस प्रकार से टच करता हूँ ताकि आपको लाइट वगैरह भी दिखती रहे। देखिए, रेड लाइट आ गई। ठीक है, देखिए लो, अब ये ब्लू हो गई ना, और ये अब बंद हो गई। देख रहे हैं, इसी प्रकार से क्या है, अब ये ऑक्स पे हो चुका है तो हमारा ऑक्स चलना चाहिए। हमारा ऑक्स नहीं चल रहा। तो दोस्तों, इस कंडीशन में क्या होता है, 99% इसके वॉल्यूम और ये बेस भी ख़राब होते हैं दोस्तों। ये भी आपने चेंज करने हैं। तो ये बात प्रूव करने के लिए मैं आपको ये चेक करा देता हूँ दोबारा से एक बार। देखिए, ये रेड हो गई। थोड़ा वेट करना पड़ता है दोस्तों, क्योंकि ये स्लो काम करते हैं सेट ना। अब देखिए, ये ब्लू हो गई और ये हट गई। ठीक है, अब देखिए, वही बात मैं प्रूव करने के लिए। अब देखिए दोस्तों, अगर आपके पास ऐसे स्विच हैं तो बहुत ही अच्छी बात है, आप चेंज कर सकते हैं। नहीं तो दोस्तों, अगर आप मैकेनिक हैं तो आपके पास ऐसा ये WD-40 का स्प्रे ज़रूर होना चाहिए। ये दोस्तों, ऐसे कह सकते हैं अभी ऑल इन वन आइटम है। बहुत बहुत ही बेहतरीन चीज़ है दोस्तों। अब जैसे स्विच काम नहीं कर रहा है, देखिए मैं इसके अंदर थोड़ा सा WD-40 डाल रहा हूँ, ऐसे इसमें डाल रहा हूँ।
और देखिए अभी आपके सामने ये स्विच काम नहीं कर रहा था, हम इसे आधा पौना घंटा छोड़ देंगे तो ये हमारे स्विच हो जाएंगे ठीक। अभी मैं इसको फ़िलहाल ऐसे ही छोड़ रहा हूँ एज इट इज़, इसमें कोई काम नहीं कर रहा हूँ मैं, ठीक है। अब देखिए इस वाले बोर्ड को निकालते हैं हम। जैसा कि मैंने आपको बताया था कि इसके अंदर जो है 90% इसके कंट्रोल भी ख़राब होते हैं। देखिए अब देखिए दोस्तों, ये लगा है हमारा वॉल्यूम और ये लगा है बेस। अब देखिए वॉल्यूम कर देता हूँ मैं फुल, यहाँ से फुल कर दिया, हमारे दोनों स्पीकर लगे हुए हैं। और देखिए ये बीच वाली पिन, ऑडियो आ रही है, ऑडियो आ रही है, यहाँ नहीं आ रही, यहाँ नहीं आ रही, क्यों? क्योंकि हमारा वॉल्यूम हो चुका है दोस्तों ख़राब। और ये देखिए बेस, यहाँ बेस आ रही है और यहाँ बेस नहीं आ रही है। तो दोस्तों ये बहुत ही सिंपल सा टेक्निक था जो मैंने आपको बता दिया है। अभी क्या करते हैं हम, इसके वॉल्यूम देखिए, अब आप अगर चेक करना चाहें तो दोस्तों इन दोनों को डायरेक्ट करके ऐसे वॉल्यूम भी सुन सकते हैं। अब देखिए मैं आपको चेक करा देता हूँ। पहले ये अपना फ़ोन लेता हूँ मैं, और इसके अंदर ये मेरा, क्योंकि टाइप सी है तो मुझे ये लगाना पड़ेगा, टाइप सी टू हेडफोन। और देखिए दोस्तों मैं आपको सुनाता हूँ एक सॉन्ग। देखिए चल रहा है ना, देखिए इसमें लगाया मैंने, अभी हमारा ये सॉन्ग इसके अंदर चालू है। देखिए अभी, अब देखिए बड़े ध्यान से, थोड़ा सा मैं वॉल्यूम कम क्या करेंगे, फुल है ये। देखिए दोस्तों, देखिए बहुत ही ध्यान से देखेंगे, आ गई ना ऑडियो, ठीक है। ऐसे ही यहाँ देखेंगे, ठीक है, क्योंकि ये हमारी लुक, मुझे लगता है कुछ तार में भी प्रॉब्लम है, नहीं तो आवाज़ बहुत तेज़ आती है दोस्तों। एक मिनट, यहाँ से आवाज़ बढ़ाऊँ, पहले यहाँ से आवाज़ बढ़ाता हूँ, अब देखेंगे। देख रहे हैं, बेस तभी काम करेगा जब पहले वॉल्यूम ठीक होगा, उसके बाद हमारी बेस में आएगी आवाज़। देखिए ऑडियो मिल रही है, सिर्फ बेस नहीं आ रही। तो अब सबसे पहले हम इस बोर्ड को खोलेंगे और दोनों कंट्रोल को हम करते हैं चेंज। तो सबसे पहले इस सेट को करता हूँ ऑफ़, सेट को ऑफ़ किया दोस्तों। तो दोस्तों आप मेरी वीडियो पूरा देखते हैं, उसके लिए आपका धन्यवाद। स्किप ना करें तो दोस्तों आपको और ज़्यादा नॉलेज मिलेगी। इस प्रकार से मैं इसको निकालता हूँ। पहले ये वॉल्यूम की नॉब्स मैं निकाल लेता हूँ दोनों, ये दोनों नॉब्स निकल आई। और देखिए दोस्तों ये सेंटर वाला पॉइंट, ये पेच लगा है इसके अंदर, तो ये मैंने निकाला। और देखिए दोनों नट को दोस्तों आप या तो प्लास की सहायता से निकाल सकते हैं या 10 नंबर की एक गोटी आती है उससे निकाल सकते हैं। ये 10 नंबर की गोटी, इससे करता हूँ मैं इसको लूज़। ये दोनों नट निकल गए। अब देखिए दोस्तों, अब क्या करना है आपने, ये पेज खोलना है एक। अब दोस्तों और भी महत्वपूर्ण काम, अब क्या है, हम इसे खोलेंगे ना तो यहाँ पे लगी हुई है दोस्तों, पूरे बोर्ड में लगी है, ग्लू लगी हुई है। तो या तो आपको इसको लूज़ कर लेना है हीट गन वगैरह से या SMD से, किसी वजह से इसको लूज़ करना है पहले। अभी मैं देखिए थोड़ा सा इसको फिल्टर वगैरह को हटाता हूँ, कहीं कुछ ब्रेकेज वगैरह ना हो जाए। बहुत ही सावधानी पूर्वक दोस्तों, हल्का हल्का सा मैं हिलाऊंगा इसको, बोर्ड को, ताकि हमारा बोर्ड ग्लू को छोड़ दे और आराम से निकले। क्योंकि दोस्तों ये ऐसे पॉइंट्स होते हैं जो आपको बहुत फ़ायदा करेंगे बाद में, और बाद में लगाते टाइम हम इस ग्लू को फिक्स कर देंगे। देखिए यहाँ देखिए मैं हीट सिंक के साथ लगाया यहाँ इसको, और देखिए इसको उठाया ऐसे ताकि हमारी ग्लू हट जाए आराम से। हल्का हल्का सा हिलाना दोस्तों, ये बोर्ड हमारा आ जाएगा बाहर। और देखिए इसको हम यहाँ से कर देंगे थोड़ा सा कट, इस ग्लू को यहीं रहने देंगे दोस्तों। मेन से दोस्तों अपनी वायर को निकाल देना आपने, तभी काम करना है। देखिए ये हो गए, निकल गए ना बाहर। इस प्रकार से हमारा बोर्ड हो गया अलग। अब देखिए ये टोन लगे हैं दोस्तों हमारा 50K और 50K, B50K के दोनों टोन हैं। इन दोनों टोन को हम निकाल लेते हैं। अब करते हैं दोस्तों इन वॉल्यूम कंट्रोल को डिसोल्डर। सबसे पहले करते हैं अपने आयरन का यूज़। आयरन यहाँ लगाएंगे टिप पर, और दोस्तों मैं निकालने वाला हूँ ये डिसोल्डरिंग पंप की सहायता से। देखिए इस प्रकार पहले सोल्डर को मेल्ट होने देंगे, पिघलने देंगे, उसके बाद पंप को ऑन करेंगे और यहाँ रख कर इसको इस अंदर कर लेंगे दोस्तों। इसको इस प्रकार से आप दोनों कंट्रोल को बाहर निकालेंगे। जल्दी जल्दी से इसको निकाल लेते हैं।
और अब ये दोनों टोन हम कर लेंगे दोस्तों बाहर, इस प्रकार से बाहर खींचने हमें। बाहर आ गया एक टोन और ये दूसरा टोन। ये हमारी अर्थिंग वाली वायर भी निकाल देंगे यहाँ से। इस प्रकार से दोस्तों ये दोनों टोन आ गए। अब देखिए दोस्तों, थोड़ा एक और पॉइंट बता दूं, इस पे लिखा है 50K और इस पे भी लिखा है 50K 50 किलो ओम। तो दोस्तों आप इसके साथ 47 किलो ओम भी लगा सकते हो, यानी 47K और 100K भी लगा सकते हो, उसमें कोई ज़्यादा फ़र्क नहीं आता। बस ये होगा आपकी वॉल्यूम थोड़ा जल्दी खुल जाएगी, बस इतना ही फ़र्क होगा। ठीक है, इसको साइड करता हूँ और देखिए ये दो टोन ले लिए मैंने, ये 100K का है और ये 47K का है। ठीक है, तो ये भी मैं एक एक्सपेरिमेंटल तौर पे आपको बता रहा हूँ कि इसमें कोई दिक्कत नहीं है। अगर आपको भी अगर नहीं मिलते हैं तो आप भी 100K तक की वैल्यू का कोई भी टोन लगा सकते हैं इसके अंदर, 47K 100K। और ये दोनों कंट्रोल देखिए दोस्तों यहाँ लगाए मैंने और अब करूँगा सोल्डर। ये ले लिया सोल्डर और देखिए पहले दोस्तों एक पिन पे लगा के दोनों के किनारों वाली पिनों पे लगाएंगे ताकि हमारा कंट्रोल सीधा रहे। और अब चेक कर लेंगे हमारा कंट्रोल सीधा है कि नहीं, दबा के रखेंगे हाथ से। ठीक है, अब इसी प्रकार से यहाँ इस वाली पिन पर। और देखिए दोस्तों एक चीज़ और दिखाई दे रही है यहाँ पे क्या दिखाई दे रही है, इसमें 6 पिनें बनी हुई हैं। आप यहाँ चाहो तो एक 100K का डुअल टोन भी लगा सकते हैं, कोई ऐसी बात नहीं है। ठीक है, उसमें तो बल्कि और अच्छा हो जाएगा आपका बेस कंट्रोल। अगर एक साइड का फेल होता है तो दूसरी साइड का काम करेगा दोस्तों। इस प्रकार इन सारे पॉइंट्स पर मैं लगा देता हूँ सोल्डर। सोल्डर करने के बाद आपने कर लेना है टेस्ट। अब किसको करते हैं हम टेस्ट, क्योंकि हमारे स्पीकर कौन से हैं, आउटपुट है दोस्तों नीचे वाली, तो स्पीकर इसमें लगा दिए और सेट को करता हूँ मैं ऑन। अब दोस्तों इसकी अर्थिंग का पॉइंट भी बना लेते हैं इसके ऊपर, जो कि यहाँ बना हुआ ना जैसे कंट्रोल के ऊपर, ऐसे ही हमें यहाँ बनाना है। सोल्डरिंग फ्लक्स लेंगे, थोड़ी थोड़ी सोल्डरिंग फ्लक्स इसके दोनों पॉइंट्स पर लगाते हैं ऊपर। अगर दोस्तों इसमें सोल्डरिंग ना हो तो आपने क्या करना है, रेती से इसको थोड़ा सा रगड़ लेना है फॉइल से। अगर हो जाती है तो ठीक है, नहीं तो मैं अभी आपको इसको रगड़ करके बताऊँगा। जैसे देखिए दोस्तों इस पर सोल्डरिंग नहीं हो रही, थोड़ा दिक्कत कर रही है, अब हो गई दोस्तों। ठीक है, अगर ना हो तो आपने क्या है, रेती वगैरह से ना इस पर थोड़ा सा ऐसे निशान बना लेना है। ऐसे निशान बना लेंगे ना तो आपकी सोल्डरिंग आराम से हो जाएगी। ठीक है दोस्तों, ये हो गई। अब ये वायर लेते हैं, अपने इस पॉइंट से हटाएंगे। इस प्रकार दोस्तों ये अर्थिंग का काम भी हो गया कंप्लीट। तो दोस्तों अब हम करते हैं इसको टेस्ट। सबसे पहले देखते हैं हमारे स्पीकर लग गए हैं और ये हमारे साइड किसी चीज़ से टच तो नहीं है दोस्तों। अब देखिए सेट को करता हूँ मैं ऑन, सेट ऑन हो गया दोस्तों। अब देखिए दोस्तों हमारे सेट में कुड़कुड़ भी आवाज़ आने लगी कुछ कुछ। अब मैं देखता हूँ दोस्तों इसका FM वगैरह चलता है कि नहीं चलता। देखिए दोस्तों रेड लाइट जल गई और ये FM का शोर भी आ गया। हमारे एक साइड का स्पीकर नहीं चल रहा, तो वो भी मैं चेक कर लेता हूँ दोस्तों क्यों नहीं चल रहा। देखते हैं कोई शॉर्टिंग वगैरह तो नहीं हो गई। देखिए दोस्तों ये टाँका रह गया ना, इसलिए एक स्पीकर नहीं चल रहा। तो इस टाँके को भी लगा देता हूँ मैं, इस पॉइंट को भी सोल्डर कर देता हूँ। देखिए टेस्ट करने से यही फ़ायदा होता है दोस्तों, टेस्ट करने से दोस्तों यही फ़ायदा होता है। अब देखिए और देखिए दोस्तों WD-40 का कमाल देखा ना आपने, काम कर गया ना बिल्कुल। अब देखिए इसको मैं चेंज करता हूँ। अब देखिए अब ये ब्लू हो गया, तो यानी हमारा अब पेन ड्राइव चलेगी। पेन ड्राइव भी चला के दिखा देता हूँ। यह है दोस्तों मेरी पेन ड्राइव। अब दोस्तों आप सोच रहे होंगे पेन ड्राइव में इतना लंबा फीता क्यों बांध रखा है, क्योंकि दोस्तों हमारा क्या है सेल का काम भी ना, हम सेट वगैरह बेचते हैं। तो कई बार क्या होता है सेट के साथ हमारी पेन ड्राइव रख के चली जाती है, तो हमें क्या है इससे ढूंढने में भी आसानी होती है और हमें मिल भी जल्दी जाती है। हम दुकान में कहीं रख देते हैं, दिक्कत होती है। वैसे तो हमने पॉइंट बनाया है, इसको लटका देते हैं। अभी देखिए कई बार ये टेबल पे काम करते हुए देखिए आयरन से ये फीता हमारा जल गया कई बार। ठीक है, तो ये कुछ ऐसी बातें हैं दोस्तों, मैं आपसे बातें करने में मेरे को अच्छा लगता है। देखिए
अब देखिए दोस्तों हमारा फोल्डर भी चेंज हो रहा है फटाफट फटाफट। ये दोस्तों कल तक ये सारे बटन एकदम परफेक्ट काम करने लगेंगे। अभी तो थोड़ा दिक्कत आ रही है ना, लेकिन अभी भी काम कर रहे हैं। अब देखिए जैसे मैं चला देता हूँ, अब ये आ गया हमारा ऑक्स पर आ गया दोस्तों, क्योंकि इस टाइम कोई लाइट नहीं चल रही ना, तो ऑक्स पर आ गया। अब मैं अपनी ऑक्स वायर लगाता हूँ इसके अंदर, ऑक्स वायर लगा दी। और देखिए अब मैं दोस्तों आपको इसके अंदर ऑडियो चेक करा दूँ। देखिए आ रही है आवाज़, देख रहे हैं दोस्तों। क्योंकि दोस्तों अनुभव भी कोई चीज़ होती है, ये जब आप काम करते रहेंगे तो आपको भी इसी प्रकार के अनुभव होते जाएंगे। अब मैं ऑक्स के थ्रू इसमें गाना सुनाता हूँ। दोस्तों मैं फिल्मी गाना इसलिए नहीं सुना रहा, कहीं कॉपीराइट आ जाता ना तो हमारी सारी मेहनत जो है बेकार हो जाती है। कॉपीराइट आने की वजह से जो 10-20 पैसे जो हमें मिलने होते हैं ना दोस्तों, वो भी नहीं मिलेंगे, फिर वो उस कंपनी के पास चले जाएंगे। ठीक है दोस्तों, तो आप समझ चुके हैं हम इस यूट्यूब से कितना कमा रहे हैं। पर व्यू के हिसाब से दोस्तों सिर्फ इतने ही पैसे मिलते हैं, एक बहुत ही कम दोस्तों, 1000-2000 व्यू पे 20 रुपये करीब आते हैं, इतना मुझे पता है। तो दोस्तों ये हो गया, यहाँ तक का वीडियो का पोर्शन हो चुका है कंप्लीट। अब स्टार्ट करते हैं इसको फिट करने का प्रोसेस, क्योंकि दोस्तों उसमें भी कुछ बारीकियाँ हैं, तो आप इस वीडियो को पूरा देखिएगा। सबसे पहले इन सारी चीज़ों को मैं हटा रहा हूँ दोस्तों, बहुत ही ध्यान से इन सबको निकाल दिया मैंने। ठीक है, अब देखिए दोस्तों, अब क्या करना है, हमें करना है इसको फिट करने के लिए क्या करेंगे, इसको करेंगे इसके अंदर स्लाइड। अब देखिए ये अब फिट करने में दिक्कत आएगी, क्यों दिक्कत आएगी, अब आपने क्या करना है, एसएमडी मशीन से इसको थोड़ा सा मेल्ट करना है, या सोल्डरिंग आयरन से भी इसको मेल्ट कर सकते हैं, या हेयर ड्रायर होता है उससे ही मेल्ट कर सकते हैं। सबसे पहले क्या कर रहा हूँ मैं, इसको पेच लगा के टाइट करता हूँ। बंद कर देता हूँ कहीं करंट ना लग जाए, लाइट ऑफ कर दी दोस्तों मैंने। और ये वाला पेज हमने यहाँ से निकाला था, यहाँ से निकाल कर अब इसको करेंगे हम। अब दोस्तों इसको हम थोड़ा सा मेल्ट कर देंगे ना हॉट एयर गन से, तो ये ग्लू जो है अपनी जगह सेट हो जाएगी, और जो आवाज़ भरभराहट आती है ना कई बार, वो भी इससे कम हो जाती है। ऐसे मेल्ट करते हैं, इसको मेल्ट करते जाते हैं। देखिए बड़े ध्यान से देखेंगे आप, ग्लू पिघलती जाएगी। इस प्रकार से दोस्तों अपने एसएमडी मशीन से इसको हमने कर लिया है मेल्ट। ठीक है, और ये इसके साथ हो चुकी है फिक्स। साइड रखते हैं, देखिए देख रहे हैं, ये सिर्फ दिखाने के लिए आपको कि काम हो चुका है। थोड़ी देर में ये फिक्स हो जाएगी। ठीक है, इसको करते हैं साइड, और इसके स्क्रू लगा देता हूँ दोस्तों। और लेकिन फाइनल करने से पहले हमें इसकी नॉबें भी लगानी है, तो इसकी नॉबें देखेंगे दोस्तों। इसकी नॉबों में दोस्तों देखते हैं कहीं कोई पॉइंट वगैरह बना हुआ है क्या, कहीं में बना होता, कहीं में नहीं बना होता। ये प्लेन है दोस्तों, तो इसमें कुछ है नहीं, ऐसे ही लगा देते हैं इसको। ये हो गया। अब इसके ये 8 के 8 पेच लगा देता हूँ मैं। अब इस बोर्ड को करेंगे इसके अंदर इंसर्ट। लेकिन दोस्तों एक मिनट, ये फॉर्म का टुकड़ा इसके अंदर फंसा हुआ है, तो ये फॉर्म का टुकड़ा भी इसके अंदर लगा देते हैं। क्योंकि दोस्तों नहीं तो साउंड के साथ कई बार क्या है, आवाज़ की कई बार कड़कड़ाहट आती है, बटन वगैरह बजने लगते हैं। दोस्तों कंपनी जो है ना, एक पैसे की चीज़ भी अपनी फालतू नहीं लगाती, क्योंकि उसे टाइम और पैसा दोनों बचाना होता है दोस्तों। इसी प्रकार से कंपनियां काम करती हैं। ये बाहर लेके आए, इसको यहाँ रखा, और ये इसके अंदर कर देंगे। अंदर आ गया, इसको ढक्कन को बंद किया, और ये इसको करेंगे इसके साथ फिट। पेच लेते हैं, ये हो गया दोस्तों हमारा सेट फिट। अब दोस्तों तैयार है फाइनल टेस्ट के लिए। सबसे पहले ये ऑक्स इनपुट, रेड एंड वाइट, ये स्पीकर रेड एंड वाइट। अब देखिए दोस्तों, अब मैं आपको टेस्ट करा रहा हूँ, इसी पोजीशन में टेस्ट कराऊंगा दोस्तों, जैसा कि आप देख रहे हैं। सबसे पहले सेट को करते हैं ऑन। सेट ऑन किया दोस्तों। अब आप देखिए यहाँ पर कोई भी
एक ब्लू लाइट आई और आके चली गई। देखिए दोबारा दबाते हैं, रेड लाइट आ गई, मतलब FM। अब इसका सर्च करेंगे तो दोस्तों आप इसको दबा के रखेंगे थोड़ी देर। अब देखिए ब्लिंक होने लगी ना, देख रहे हैं ये रेड लाइट ब्लिंक हो रही है, इसका मतलब हमारा FM सर्च हो रहा है। लेकिन दोस्तों मेरी दुकान में FM नहीं चलेगा, क्योंकि मेरा जो यहाँ पे मैं रिपेयर करता हूँ काफ़ी अंदर है दुकान के, तो सिग्नल वगैरह वहाँ आता नहीं है। तो ये प्रोसेस एक बार पूरा हो जाए फिर हम इसका, देखिए एक FM आ गया, देखिए देखिए वो आज ही बात सिग्नल आ गया दोस्तों। अब देखिए दोस्तों चेंज करते हैं, अब ब्लू लाइट आ गई तो यानी हमारी पेन ड्राइव चलेगी। ठीक है दोस्तों, इसको हटाता हूँ, अब इसको दबा देते हैं। अब कोई लाइट नहीं है तो अब हमारा चलेगा दोस्तों ये देख रहे हैं, ये कम हो गई, ये बेस कम, ये मेन वॉल्यूम कम, ये वॉल्यूम बढ़ गया, ये बेस बढ़ गई। और ये लगा देते हैं अपने फ़ोन में। आपको सुनाते हैं एक छोटा सा कोई म्यूज़िक। तो साथियों ये थी मेरी FND 2.1 होम थिएटर की छोटी सी वीडियो, जिसमें कि मैंने आपको बताया अपने अनुभव के आधार पर किसके स्विच ख़राब होते हैं, तो इसके स्विच भी ख़राब निकले। हमने जो WD-40 इसके अंदर डाल दिया, रिपेयर करते करते इसके स्विच लगभग 50% ठीक भी हो चुके हैं। उसके बाद मैंने बताया कि ये दोनों कंट्रोल 90% ख़राब ही निकलते हैं, तो ये दोनों 90% ख़राब निकले। बाकी 10% में दोस्तों IC ख़राब होता है इसका, या कई बार क्या होता है स्पीकर की वायरें यहाँ से कट जाती हैं, इनकी वजह से भी प्रॉब्लम आती है आवाज़ ना आने की। तो साथियों ये वीडियो कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, तो आपके कमेंट की मुझे प्रतीक्षा रहेगी। दोस्तों आप देख रहे थे आपका अपना YouTube चैनल OPL इलेक्ट्रॉनिक्स। तो साथियों इसी प्रकार के और इंटरेस्टिंग वीडियो देखने के लिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। अगर सब्सक्राइब किया हो तो बहुत बहुत धन्यवाद, नहीं तो दोस्तों सब्सक्राइब कर लीजिए। तो मिलते हैं इसी प्रकार के और नई इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ, तब तक थैंक यू दोस्तों।